कि जब आवेगा भगत सिंह त्यारी हो तो फिर हो मेरी माँ के जाए बांधूंगी मैं राखी किसके हाथ किसकी कलाई पर राखी बांधोगी? हाँ भैया जवाब दे दूं? हाँ और जवाब अच्छा लगे तो फिर आपकी तालियां भगत सिंह के नाम पे उठे सुनने के बाद। देश ते जुड़ा है बहना प्यार रिपे पे क्यों घबराए यो भारत रहेगा तेरे साथ में जब आवेगा भगत सिंह प्यारी हो वो मेरी माँ के जाए बांधूंगी मैं राखी किसके हाथ में। फांसी पे झूलेगा जब हो तू फांसी पे झूलेगा जब क्या बहना का हाल होगा गांव गली हे गांव गली और कुटुंब कबीला सभी के मलाल होगा मतलब का जमाना सारा किसी को न ख्याल होगा अरे जीना है खातर जान झोंक दे उसे ही कहा जा शेर हंसी खुशी घर वापिस जाइए आंसू क्यों रही सगेर हंसी खुशी घर वापस जाइए आंसू क्यों रही सगेर झिले ना किसी पे ऐसी मार हो रोया करेगी दिन रात मेरा भारत रहेगा तेरे साथ में चली जाओ वापिस और ऐलान कर दो कि भगत सिंह ने जो इरादा है वो अटल है भगत सिंह पीछे हटने वालों में नहीं है। ठीक है भाई अगर तेरा इरादा अटल है तो ठीक है जो तेरा मन करे तू कर भाई लेकिन अपने बूढ़े माँ बापों को अपने हाथों से जहर दे के चला जा अपनी इस बहन को जहर दे के चला जा क्यों? जो तेरा मन करे तू करना क्योंकि तेरे बाद ना तो उन बूढ़ों का कोई बुढ़ापे का सहारा है और ना ही मेरा कोई सहारा है और दुनिया में जिस बहन का भाई ही ना हो उसकी भला क्या कदर होगी और बेकदर होने से तो अच्छा है कि हम भी मर जाए भाई। एक बात बता दी उमर को
मेरी बात की गांठ बांध ले कि ये गोरे अंग्रेज, ये जालिम और जाहिल अंग्रेज अगर एक भगत सिंह को कुर्बान करेंगे नहीं, तू कहती है कि भाई नहीं रहेगा तो फिर मेरी इज्जत कौन करेगा। एक बात बता दूं कि ये गोरे अंग्रेज, जुलम और सितम करने वाले ये जाहिल और काहिल अंग्रेज अगर एक भगत सिंह को कुर्बान करेंगे तो मेरी भारत माता की गोदी से करोड़ों भगत सिंह पैदा हो जाएंगे जो इनको भगाने का काम करेंगे। पेट फाड़ के मर जागी माँ, हो भगत सिंह वो बड़े बड़े दुख ठाए बैठी, मेरा बुढ़ापा कट जागा न्यू अपनी धीर बनाए बैठी, मेरे 9 साल गुलामी भोगी, 9 साल गुलामी भोगी, 9 साल गुलामी भोगी, सारे याद मुझे इतिहास। मैंने अभी एनआरसी और कैब का जो ये चल रहा है ना देश में, मैंने गीत लिखा है। मैं किसी पार्टी का वर्कर नहीं हूं ना यहाँ किसी पार्टी की बात कर रहा हूं, लेकिन देश हित में बोलना एक गायक का कवि का धर्म बनता है कि मैं वाणी का राजदीप हूं, सच पे मरने वाला हूं, डाकू को डाकू कहने की हिम्मत करने वाला हूं। अरे उस कवि का मर जाना ही अच्छा, उस कवि का मर जाना ही अच्छा जो होता खुद्दार नहीं, देश चले और कुछ नहीं बोलूं मैं ऐसा गद्दार नहीं। तो मैंने उसमें बोल रखा है कि मेरा देश 900 साल गुलाम रहा है, इसी एक गलती के कारण मेरी भारत मां 900 साल गुलाम रही। मित्रों, एक दिल्ली का एक व्यक्ति मुझे फोन करता है रात को, अगर नरदेव जी हम तो मुश्किल से 200 साल गुलाम रहे हैं, आपने 900 साल क्यों बोल दिया। मैंने कहा कौन से स्कूल में पढ़ के आए हो। अरे बोले मेरे पास प्रमाण है। मैंने कहा क्या प्रमाण है। बोले हम अंग्रेजों के ही गुलाम रहे हैं। अरे मैंने कहा मूर्खानंद, अंग्रेजों के तो हम 200 ही साल, 200 भी पूरे नहीं, 200 ही साल गुलाम रहे हैं, मुगलों के तो हम 700 साल गुलाम रहे हैं। इसलिए भगत सिंह की जो दिल की बात है वो मजबूत है, सुनने लायक है। मेरा वो गीत भी सुनना, सुनना एनआरसी और कैब के ऊपर बोल रखा है कि ये देश के हित में का नित में, सुनना जरूर मैं निवेदन करता हूं। इसलिए सुनिए क्या कहा। 900 साल गुलामी भोगी, सारे याद मुझे इतिहास, आजादी के ढोल बजे जिब पूरी हो जा मेरी आस, ओ भोली भाली बहन कहानी सुनती जाइए सारी खास, भोली भाली बहन कहानी सुनती जाइए सारी खास। सिर पे उठाया कैसा भार हो कर मन के चाहे होती ना समाई, मेरे बात में मेरा भारत रहेगा तेरे साथ में। तू कहती है कि मेरे गात में समाई नहीं होती, मैं मरूंगी। नहीं, मेरी माँ को भी कहना और मेरा तुमसे भी निवेदन है कि जिस दिन मुझे फांसी के तख्ते पर लटकाया जाए अमरकौर, उस दिन मेरी माँ विद्यावती ढोलक लेकर के बैठ जाए और मेरी शादी के गीत गाए। क्या? क्योंकि जब मैं फांसी पर चढ़ूंगा और मेरा देश आजाद होगा तो मेरी बहन वो आजादी रूपक दुल्हन मैं हिंदुस्तान की तमाम माताओं के घर में ला दूंगा, इससे बड़ी कोई दूसरी दुल्हन नहीं होती। और गाना क्या गाना है, क्या भी बता दूं क्या गाना है। और जिन जिन को मेरी लाइन पसंद आए, भारत माता की सौगंध है अगर सच्चे देशवासियों तो मेरे साथ गाना। क्या गाया भगत सिंह ने फांसी के तख्ते को चूमते, है प्रीत जहां की रीत सदा,
गीत वहां के गाता हूँ। भारत का रहने वाला हूँ, भारत की बात सुनाता हूँ। समझाना और दादा ते अंतिम परनाम। वो धूल जवानी पे पड़ जागी जो भारत माता रहे गुलाम। धूल जवानी पे पड़ जागी जो भारत माता रहे गुलाम। माया तेरी करतार खाए तेरी मरोगी मेरे साथ। हाथ में मेरा भारत रहेगा मेरे साथ में। तू कहता है कि सारा देश मेरे साथ में रहेगा, लेकिन मेरे भोले भाई तुझे नहीं पता है मतलबी है लोग यहाँ पर, मतलबी जमाना। और सोचा साया साथ देगा पर निकला वो बेगाना। यहाँ बिगड़ी में कोई किसी का नहीं है भैया, कोई किसी का नहीं है। मेरी बात मान ले, अरे माफी मांग ले इनसे, या फिर मुझे मिलवा, मैं इनके हाथ जोड़ूंगी, इनके अंग्रेजों के पकड़ूंगी। हाँ, हाथ जोड़ेगी। हाँ, पैर पकड़ेगी। हाँ, माफी मांगेगी। हाँ, क्यों? कहूंगी कि अगर मेरे भैया से कोई गलती हुई हो तो उसे क्षमा करें, चाहे मेरे भैया के बदले मेरी जान ले ले, लेकिन तेरी जान को बख्श दे भाई। अमर कौर, इन विद्वान लोगों ने, इन बुजुर्गों ने कहावत लिखी है, अख लिखा परदेश किस्मत में वतन को याद क्या करना, लिखा परदेश किस्मत में वतन को याद क्या करना, और जहां बेदर्द हाकिम हो वहां फरियाद क्या करना। एक बात और कहना चाहता हूं कि हिंसा अगर प्रलय नहीं करती अहिंसा का मान नहीं होता, हिंसा अगर प्रलय नहीं करती अहिंसा का मान नहीं होता, और अर्जुन अगर कायर नहीं बनता तो गीता का ज्ञान नहीं होता। अर्जुन अगर कायर नहीं बनता गीता का ज्ञान नहीं होता। और अब देखूंगा अगली दो लाइनों पर कितने देशभक्त यहां बैठे हैं और कितने लोग ताली देते हैं, समर्थन करते हैं। अर्जुन अगर कायर नहीं बनता, गीता का ज्ञान नहीं होता, उस नेता, नेता का मतलब सुभाष, उस नेता और भगत सिंह का यहां कर बलिदान नहीं होता तो चाहे कितने ही गांधी मर जाते आजादी का सहगान नहीं होता, आजादी का सहगान नहीं होता। कह दे क्या कहना चाहते हमारे जांगड़ा साहब, सूरूपी से भाई साहब ने मान सम्मान किया, बहुत बहुत धन्यवाद। अरे राजगुरु सुखदेव भगत को राजगुरु सुखदेव
सजा सुनाई उससे मुझे मिला दो भाई, बेशक मुझे लगा दो फांसी मेरे भाई, मैं बचा लो भाई, बेशक मुझे लगा दो फांसी मेरे भाई, मैं बचा लो भाई, तेरी दो बातें थी ना, हाँ, कि किसकी कलाई पर राखी बांधूंगी और कौन और मुझे कौन भात भरेगा, हाँ, कौन मेरे सिर चीर उठावेगा, बता, ऐसा इंतजाम करके जा रहा हूं मेरी बहन। तीन लाइन सुनिए बुजुर्ग, और बात अच्छी लगे तो फिर बताना। अरे बच्चा बच्चा रे जे बोलेगा परले तक गुणगान होगा, तेरी राखी के मेघ जोग में बहन मेरा बलिदान होगा, कहे जय करण न्यू कह दी तेरा भारत हिंदुस्तान होगा, कहे जय करण न्यू कह दी तेरा भारत हिंदुस्तान होगा, सुनेगा सभी सन सुरती लगा के दुर्ग मात मेरा, भारत रहेगा तेरे साथ में।